सब सुतल है का? ए बाबू, ए हीरा, उठबा, ए लाला, उठबा, सानी पानी है हा? आयो अमर, काय है सर? इंजन में उलट रहा, आए, अरे हराम ने, काय मारे आई रे माई, ये करे, ये का बकवास है, हैं? काय है सर? काय मारे लो है, हैं? अरे आई भाई कावाजी काय मारे लो है, हैं? सर, दिन भर बतियाइबा, रातिया भर बतियाइबा, लेकिन सारा काम काय मारे लो है? रात भर माई लोग से बतियावल है, हाय खाइलो पियलो हगलो मोटलो तुम नहीं पेट भरेला, हाँ सपना देखो तो सर, हाय सपना काहे मारे लो, हाय दिमाग खराब कर बा का दिमाग खराब है, हाय ना बढ़िया नेट चलत जा रहा देखा बा है क्यों भैंस गोर खुला ले काम का करी कहे सर गोबर बनाए हाय पानी पानी नहीं है, उठ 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 चले काड़ा में तुमने चलो हां जा बिया नहीं सर, हाय बिया नहीं हो, जा उठवा को बरोबर हम ना उठे बात हम लोग आय हो माय कहे सर हम बड़ बनी गोबर उठाए हो, हाय तो के इतना बड़ा जन्मात कह जाने का करे के हो, हाय ये दिन देख रहल, हाय आता हम उठाए हम जवान बनी तो हमको और उठाए वो हां हम बड़ बनी तो गोबर उठाए, हाय आता हम जवान बनी तो हमको और उठाए वो हाथ हम लग जाए कहा सर बाप बड़ा के बेटा हो, हाय बेटा बड़ा बेटा बड़ा है तब का? हाय कहो सर हम नहीं होती तो कैसे होता हो, आता हम ना होती तू कैसी बाप कहता हो हां कहे सर साबित करके दिखावा, हाय तो हम के जरूर रखम तो के, हाय हम नहीं होती तो कैसे होता हो, आता हम ना होती तू कैसी बाप कहता हो कहो चाचा हाय कैसन बवाल कैले बड़ा हो विनय विनय मर्दे तोर लइके बा काफी जाए दे बाबू मारा तो कुल हमार नक तो बिगाड़ दे तुम हो, अच्छा सही है आ कहो काका हाय तू से बड़ हो गइल बा तार लइके बा हाय अब दिखला ना भगवान दे ना चप्पल फाड़ के गवा बाप से बड़ा बेटा होला हाँ ये बेटा पता नहीं तुमका कहाँ से भगवान फाड़ के देना, दिमाग खराब कइले में खाली हे दे बवाल मारत वाला ये भी दिमाग खराब कइले नमस्ते भैया गोड़ छू के गोड़ लगता नहीं हम राजेंद्र पी आप लोगन के ई वीडियो बनौले का मकसद हमारे एक रहल कि आप लोग हेकरा जैसन काम मत करब, ई वीडियो अगर अच्छा लगल होके तो लाइक करी शेयर करी और कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसा लगल। बाबूजी कुछ आपको कह दी हाँ ये बाबू लाइक कर बेल आइकन दबाओ मत भूलिएगा, हाँ काहे से बेल आइकन दबोले का फायदा ही रहेला शेयर जरूर ये सबसे पहले करिए बाबू, बाबू आप लोगों से एक दिन धन्यवाद मिलल जाए तब अगले वीडियो में।